हेलो एवरीवन, तो आज हम बात करेंगे फेंसिडिल DX कफ सिरप के बारे में, जो कि 100 ml की पैकिंग में आता है। अबाउट हेल्थ केयर द्वारा इसको बनाया गया है। MRP की बात करें तो इसकी 140 रुपये में देखने को मिल जाती है इसकी MRP। इसमें सॉल्ट होता है डेक्सोमेथार्पेन, हाइड्रोब्रोमाइड एंड CPM मेल्टेट। इसको अडल्ट में ज़्यादा यूज़ किया जाता है, बच्चों के लिए नहीं है ये। अडल्ट में इसको 5 से 10 ml दिया जाता है सुबह शाम, जिसमें कि हाइड्रोब्रोमाइड 10 mg होता है, CPM मेल्टेट 2 mg होता है। दोस्तों, अगर आपको किसी और मेडिसिन के बारे में जानकारी या नॉलेज चाहिए तो आप मुझे कमेंट करके, मैं आपको उसके लिए स्पेशल वीडियो बनाऊंगा। थैंक यू।